close till I get up. Time is barely on our side. अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, जैसे कि आप जानते हैं मैं अहमद हूँ। वैसे तो मैं पहले कॉमेडी वीडियोस बनाता रहता हूँ, लेकिन आज हम जरा कुछ हटके वीडियोस बना रहे हैं। खास तौर पे ये वीडियो पेट लवर्स के लिए है। दूसरा, आप में से कुछ लोगों को पेट्स का भी शौक होगा, और इसके अलावा इन भाई के पास लाइन्स हैं, डॉग्स हैं, कैट्स हैं। तो आज हम आए डॉग हाउस। जी शारिक भाई, कब से आपको ये शौक आया ये पेट्स का? जी, पेट्स से तो मुझे बचपन से ही शौक था। असल में जो है वो घर में शुरू से ही कोई ना कोई पेट रहा है। ठीक है, तो मैं जब मैट्रिक में था, जब मैंने सबसे पहले कैट एक बाई की थी, तो उसके बाद फिर फर्दर जो है इनमें इजाफा होता गया, जिसमें मैंने कैट्स, डॉग्स, उसके अलावा अलहमदिल्ला हम लाइन्स की फार्मिंग कर रहे हैं लाहौर के अंदर। दोस्त अहबाब मिल के जो हमारी टीम है पेट्स की, अच्छा इंशाल्लाह नेक्स्ट जो है वो गुजरांवाला में अच्छे मतलब के हम इसमें शो भी ऑर्गेनाइज करेंगे। अभी लास्ट टाइम हमने गिफ्ट यूनिवर्सिटी में पेट शो ऑर्गेनाइज किया, देखा था मैंने, बड़ा सक्सेसफुल रहा। तो इसी तरह हम जो है नेक्स्ट मतलब के पेट्स के हवाले से पेट शो भी करेंगे, और उनके फर्दर जो है वीडियोस भी हम बना रहे हैं, ताकि इसकी आगाही दी जाए कि पेट्स को आया आप घर पे कैसे रख सकते हैं, उसका तरीकाकार क्या है, और उसकी मज़ीद डिटेल। तो शारिक भाई, आपने जब से पालना शुरू की, मतलब ये खुद ही शौक आया था या किसी वजह से मतलब डेवलप हुआ ये शौक? ये मेरे दादा हाजी गुलाम हुसैन डोगर मरहूम अल्लाह पाक उन्हें लिखे रहमत आमीन जी, तो ये उनको था पेट्स का शौक ना। उन्होंने घर में बिल्लियाँ रखी हुई थी, या मतलब कि और फर्दर जो है गायें होती थी हमारे घर, ऑस्ट्रेलियन गायें जो होती है ना, ज़्यादा दूध देने वाली, वो थी, उनको था। तो फिर उसके बाद कुछ मुझे जो है इनमें एक्सटेंड हो गया, मतलब कि काफ़ी पेट्स फिर सारे ही मैंने रखे, यहाँ तक कि गाँव में हम फिर वहाँ पे हमारे पास गायें भैंसें हैं। उसके बाद फिर ये जो बोट्स है, शिपिंग है, मतलब। शारिक भाई, ये कौन सी कैट्स हैं? दूसरे बच्चे तो बहुत प्यारे लग रहे हैं। आप ये बताएं, ये बच्चे कौन सी नस्ल के हैं? ये अहमद भाई ये पर्शियन ब्रीड है, ठीक है। जी जी, इसमें हम ये देख सकते हैं माशाल्लाह कितने क्यूट है, और ऐसे ग्रोइंग की तरह, ठीक है। ये 5 फेस है, पर्शियन किटन है, बड़े खूबसूरत, आप देख सकते हैं ये। जी जी। तो बाकी इनको खुराक वगैरह क्या दे रहे हैं? इनका कोई स्पेशल ख्याल रखना पड़ता है? इनका कैट फूड होता है, बिस्किट होते हैं छोटे, जी जी, वो हम इनको देते हैं। वो तुर्की से इंपोर्ट होता है बिस्कुट, वो मैं लाहौर से मंगवाते हैं इनके लिए। तो शारिक भाई, आप जो लाइन का कह रहे थे, लाइन आपके पास कब से है, और दूसरा ये कि कहाँ पे है? लाइन हमें अभी 1 ईयर ही हुआ है लाइन के जो है ना, उसका हमने ब्रीडिंग स्टार्ट की है। गुजरांवाला में भी थे, वजीराबाद में भी रखे हुए थे, अब जो है लाहौर में इनकी फार्मिंग हो। शारिक भाई, अगर आपसे कोई पेट से रिलेटेड रब्ता करना चाहे या इनकी कोई खुराक के बारे में पूछना चाहे, तो कैसे आपसे पूछ सकते हैं? जी अहमद भाई, आप मेरा जो है नंबर डिस्क्रिप्शन में दे दें, और स्क्रीन पे भी जो है शो कर दें। जी, कोई भी भाई किसी भी हवाले से रब्ता करना चाहे, इनके नॉलेज के हवाले से, इनको रखने का तरीका कार या ईच एंड एवरीथिंग, वो मेरे से रब्ता कर सकते हैं। शारिक भाई, किस नस्ल का है? दूसरा आप ये बताएं कि आपने कहाँ से लिया? जी अहमद भाई, इसको लकी कबूतर कहते हैं, लकी पिजन हैं। ये मैंने फैसलाबाद से छोटे बच्चे मंगवाए थे, और माशाल्लाह अब आप इनकी खूबसूरती, इनकी ब्यूटी देख सकते हैं कि इनके फुल वाइट है, और इनके सर पे ही ऐसे बोटी होती है, पीछे मतलब कि फन टेल है, फैन टेल जिसे बोलते हैं, पंखे की तरह, मतलब कि ऐसे मतलब कि फुल होती है ना, और बड़ा खूबसूरत जो है ये पेट है। आप देख सकते हैं, लोग इन्हें घरों में पालते हैं खूबसूरती के वाले से, और मैंने भी शौक के लिए रखे हुए हैं ये काफ़ी सारे। दूसरा शारिक भाई, ये बताएं कि आप इनकी खुराक का कहाँ से करते हैं, जो उनको फूड वगैरह देते हैं? इनकी फूड नॉर्मली है जी, इनको आप दाना देते हैं, जो मुर्गियों को दाना दे सकते हैं। उसके बाद कबूतरों का डिफरेंट दाना वो हम इनको देते हैं। अब दोस्तों, आप अभी देखेंगे कि शारिक भाई अभी आवाज़ देंगे तो डॉग खुद इनके पास आ जाएगा। Right, इधर आओ, right, come, come, sit down, sit down। ये देखें ये दोस्तों, देख सकते हैं आप माशाल्लाह जी, ये हमारी लैब्राडोर है। Sunny, Chala Garani, Sunny। तो शारिक भाई, आप ये डॉग्स के बारे में बताएं कि मतलब ये कौन सी नस्ल है, और ये बताएं कि ये कहाँ से अपनी बोलती है? जी अहमद भाई, ये रॉटवाइलर ब्रीड है, 1 मैन डॉग है, सो एग्रेसिव ब्रीड है। ये जो है अपना अमेरिका से आया है, वहाँ की ये ब्लड लाइन है, माइक्रोचिप है, शो विनर है, ठीक है। आप ये देख सकते हैं, रेडी गो,
ये देख सकते हैं ये कितना मतलब कि इशारों पे मतलब कि एग्रेसिव हो रहा है। ठीक है, वैसे तो ये कुछ नहीं कहता, लेकिन अगर इसको किसी पॉइंट की तरफ फोकस करके इसे मतलब कि उसकी तरफ बुलाया जाए तो फिर ये बड़ा जो है एग्रेसिव हो जाता है। जोंडी जोंडी नो जोंडी ओए गो गो जंप करेगा ये देख सकते हैं। हाँ इधर चला मैं उधर चला, जाने कहाँ मैं किधर चला, इधर चला मैं उधर चला, जाने कहाँ मैं किधर